Subscribe to my channel and click on the bell icon. अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू व्हील मैनिया पीके। तो आज मैं जिस बाइक का रिव्यू करूंगा वो है कावासाकी GTO 125cc। तो इस बाइक का आज मैं आपको रिव्यू दूंगा, इसकी प्राइस के बारे में बताऊंगा और इसकी स्पेक्स के बारे में बताऊंगा। तो 1980s में इस बाइक को लॉन्च किया गया था और इसके साथ दो बाइक्स और लॉन्च हुए थे। एक कावासाकी 100 स्पोर्ट्स था और एक था कावासाकी GTO 110 और ये है कावासाकी GTO 125। तो बहुत से लोग इस बाइक के बारे में नहीं जानते और जो नहीं जानते वो तो वीडियो में जान जाएंगे, और जो लोग जानते हैं उनको पता है पहले बाइक क्या था। और आज भी पिकअप और टॉप स्पीड के मामले में इसके मुकाबले का अभी तक कोई बाइक नहीं है सिवाय यामा RX के। तो चलें रिव्यू स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके मीटर की बात कर लेते हैं। इसका मीटर एनालॉग है और इसके अंदर आपको RPM मीटर मिल जाता है और फ्यूल गेज मीटर मिल जाता है। इसके अंदर आपको गियर इंडिकेटर नहीं मिलता। तो स्विच असेंबली की तरफ आए तो सबसे पहले लेफ़्ट साइड की बात करते हैं। लेफ़्ट साइड में हेडलाइट हाई लो, हेडलाइट ऑन ऑफ इंडिकेटर्स लेफ़्ट राइट, हॉर्न, चौक। और राइट साइड की बात करें तो राइट साइड पे आपको किल स्विच मिल जाता है जिसको पहले इंजन बटन कहा जाता था। तो अब इसकी हेडलाइट की तरफ आ जाते हैं। हेडलाइट में आपको सिंगल बल्ब मिल जाता है और इस सिंगल बल्ब की भी थ्रो काफ़ी अच्छी है। अब इसके इंडिकेटर्स की अगर बात कर लें तो इंडिकेटर्स की शेप आप देख सकते हैं, रेक्टेंगुलर शेप इसके इंडिकेटर्स हैं और इंडिकेटर्स की ब्राइटनेस भी अच्छी है। तो अब नीचे शॉक्स की बात कर लें इसके फ्रंट, तो इसके जो फ्रंट शॉक्स हैं वो टेलीस्कोपिक फॉक्स इस बाइक के फ्रंट शॉक्स हैं। और अगर इसके फ्रंट मडगार्ड की बात करें तो मेटल का इसका फ्रंट मडगार्ड है। और अब फ्रंट टायर की तरफ अगर आएँ तो इसका जो फ्रंट टायर है वो 2.75/18 का इसका फ्रंट टायर है। 18 इंच के इसके अंदर अलॉयज़ हैं और सिंगल पिस्टन डिस्क ब्रेक इसके अंदर आपको मिल जाती है। इसके हॉर्न्स की बात करें तो नॉर्मली इसके अंदर स्टॉक तो सिंगल हॉर्न आता था, लेकिन ऑनर ने इसके अंदर डबल हॉर्न्स लगवाए हुए हैं। तो टैंक की बात कर लेते हैं तो 15 लीटर्स का इसका टैंक है और ये बाइक आपको 25 to 30 किलोमीटर्स तक एवरेज देगा। सीट भी इस बाइक की कंफर्टेबल है। और अब इसके इंजन की बात कर लेते हैं। तो जो इसका इंजन है वो 2 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इस बाइक का इंजन है। और इसकी हॉर्स पावर की बात करें तो 17.5 इस बाइक की हॉर्स पावर है। इग्निशन सिस्टम जो इसका है वो CDI इग्निशन सिस्टम है। इसके अंदर आपको किक स्टार्ट मिलता है ओनली। और ट्रांसमिशन की अगर बात करें तो 5 गियर के साथ है बाइक और पाँचों के गियर इसके आगे लगते हैं। तो अब रियर की तरफ आते हैं। रियर की तरफ इसके अगर रियर शॉक्स की बात करें सबसे पहले तो रियर शॉक्स इसके स्विंग आर्म शॉक्स हैं इसके। और रियर टायर की अगर बात कर लें तो 3.00/18 का इसका रियर टायर है। 18 इंच के इसके अलॉयज़ हैं और इसके अंदर ड्रम ब्रेक आपको मिल जाती है। अब इसकी बैक की तरफ आ जाते हैं। तो बैक साइड पर इसकी बैक लुक भी अच्छी है और बैक लाइट के अंदर आपको डुअल बल्ब्स मिल जाते हैं जो ज़्यादा रेस देने पर ये ज़्यादा ग्लो करते हैं। और इंडिकेटर्स का मैंने को बता दिया था, रेक्टेंगुलर इसके इंडिकेटर्स हैं। और अब नीचे आएँ तो नीचे इसके बैक मडगार्ड की बात करते हैं। बैक मडगार्ड इसका मेटल का है। और इसके अगर एग्जॉस्ट की बात करें तो इस बाइक का जो एग्जॉस्ट है वो फुल क्रोम इस बाइक का एग्जॉस्ट है। अगर आपका इस पर गलती से पाँव लग जाए तो आपका पाँव जल भी सकता है। तो इसके टापे पर आप अंदर देख सकते हैं, ये है साइड ऑयल चेक करने के लिए इसका मीटर दिया गया है। तो अब इसकी अगर लेंथ की बात कर लें तो 1125 mm इसकी लेंथ है। इसकी विड्थ की बात करें तो 745 mm इसकी विड्थ है टोटल। इसकी अगर हाइट की बात की जाए तो 1030 mm इसकी हाइट है। और अगर इसके ड्राइव वेट की बात की जाए तो इस बाइक का जो ड्राइव वेट है वो 110 kg के आसपास इसका ड्राइव वेट है। तो ये तो थी इस बाइक की स्पेक्स। अब इसके बाद आपको इसका साउंड टेस्ट करवाएंगे और उसके बाद इस बाइक की थोड़ी सी टेस्ट राइड करेंगे। तो चलें अब चलते हैं साउंड टेस्ट की तरफ, उसके बाद करेंगे इसकी टेस्ट राइड। सो गाइज़ अब इसका टेस्ट राइड कर लेते हैं। तो
टेस्ट राइड में ये मेरी फ़र्स्ट वीडियो है टेस्ट राइड वाली, तो इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे आप भी इसकी टेस्ट राइड। तो अब इसको ज़रा भगा के देखेंगे थोड़ा सा। अब ज़्यादा भगा नहीं सके क्योंकि आगे ट्रैफिक थी, तो चलें अब इसको भगाते हैं। तो ये थोड़ा सा भगाया था बाइक को, तो भगा के तो मज़ा आ गया था फिर, क्योंकि अब आपको 110 केजी वेट पर, तकरीबन 110 केजी वेट पर आपको 17 हॉर्स पावर मिल रही है। और बाइक की पिकअप इतनी है कि चलाने वाले का अगर फ़र्स्ट टाइम चला रहा हो तो उसे अनकंट्रोल भी हो सकता है। क्योंकि जब ये बाइक था पहले तो लोगों ने ये कंप्लेंट्स भी की थी कि यह बाइक हमसे कंट्रोल नहीं होता, इसके अंदर बहुत ज़्यादा पावर है। तो ये थी छोटी सी टेस्ट राइड। अब इसकी ज़रा प्राइस की बात कर लेते हैं। तो इस बाइक की जो प्राइस है वो, अगर आपको 92 मॉडल या 93 मॉडल ऐसी अच्छी कंडीशन में चाहिए तो तकरीबन आपको 60-70 या 1 लाख तक का भी मिल सकता है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।